Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio station. और आज मैं TVs Apache RTR 160 एंड Duke 125 और TVs Apache 164 भी तीनों का एग्जॉस्ट नोट सुनाने जा रहा हूँ। डिफरेंस आप देख लीजिएगा खुद ही। तो पहले 164 भी स्टार्ट कर जाओ। अच्छा, पहले शिखर सजाएंगे। तो ये है 164 का एग्जॉस्ट नोट। वो काफ़ी लाउड है। अब सर शशांक सर आप तैयार रहिए, इसके बाद आपकी बारी है। अब ये KTM Duke 125 का एग्जॉस्ट नोट। ठीक। अब 160 RTR चाहिए सर, आपकी बारी। न्यूट्रल है ना? तो ये थी तीनों की एग्जॉस्ट नोट। कैसी लगी आपको बताइएगा ज़रूर, और आप ट्रैक वीडियो ज़रूर देखना मत भूलिएगा। ऊपर डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ। थैंक यू सो मच।